बसमिल्ल वसूल मोहतरम हाजरन व नाजरीन इलरात के हवाले से आज हमारा अगला लेक्चर लेक्चर नंबर पाँच है इस मरहले में हम इलमरात के छठे मरहल के हवाले से गुफगु करेंगे गुजशत लेक्चर में आप सामीन व नाजरीन ने पाँचवें मरहले के हवाले से गुफ्तु सुनी जिसमें हज़रा का कराम काीम को हिफ्स करना उस हवाले से गुफ्तु थी और ये वही आइमाई क्राम थे कि जिन्होंने हिफ़्स किया और बाद में उन्हीं की नस्बत से इल्म की आसानी जो हैं वो मरूफ़ हुई अब इस मरहले में क्या हुआ इमाम जहाबी रहमत ला करदा दूसरे तबका के रिजाल का मताल से इस बात की बखूबी वजाहत हो जाती है कि सैदना अबू हर रजी अल्लाह तन सदना अब्दुल्लाबन अब्बास रजी अल्लाह तयदना अब्दुल्लाब्आयाश सदना अबूल आलिया अर्रिया रजी अल्लाह तदनाबई बिन काब रजी अल्लाह तू से कुरान पढ़ा और सयदना म़ीरा बिन अबू शहाब मखजूमी रजी अल्लाह तों ने सदनाान रदी त से कुरान पढ़ा है औरमद बिन यसीद नहम ने सैदना अब्दुल्ल इबन मसरूद से कुर करीम का इल्म अखज़ किया है इसी तरह हज़रतम बिन कैस रहमत लाई ने हज़रत अब्दुल्ल अबन मसरूद रदी अल्लाह तन से कुर करीम कोखज़ किया और सैदना अबू अब्दर असलमी रहमत आल ने हज़रत ऊस्मान सयदना अली और सयदना अब्दुल्लाबन मसरूद रजी अल्लाह तह तीनों से अर्जन अखज किया है कुरान मजीद की तालीम और क़ीरात के हवाले से इस्लामी शहरों में से मदीना मरव्रा के बाद सबसे ज़्यादा मशहूर था अहल कोफा बहुत जल्द कुरान मजीद की तालीम और क़ीरात और तफसीर का अहतमाम करने में मगन हो गए थे सयदना अब्दुल्ला सैदना उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तब नाजरीन बखूबी वाकिफ़ हैं या आप अमीरमिन हैं दूसरे खलीफा राशिद हैं उनकी सिफ्त बयान करते हुए फरमाया करते थे कि कुरान पढ़ते वक्त इनकी ऐसी आवाज़ होती थी जिस तरह के शहद की मखियों की बिन बनाहट की आवाज़ होती है और मोहतरम नाजरीन मैं आपके सामने ये बात भी अर्ज़ करता चलूँ कि हज़रतमर फ़ारूक़ रजी अल्लाह तहों ने सबसे पहले जिस तरह आपने कुरान मजीद को फैलाने के लिए और इसका एहतम करने के लिए मुख्तलि सिहबा कराम को मुमालिक में भेजा है इसी तरह आपने कोफा में कुरान करीम की तालीम देने के लिए हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह आपने भेजा और सबसे पहले आपने हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसूद को कोफा में भेजा और उन्होंने ही जाके वहाँ पर कुरान करीम के इल्म को फैलाया पहली सदी से ज़्यादा वो वक़्त नहीं गुजरा कि वो सिबाई कराम जिनका तस्करा हमने अभी पिछले मरहले में भी किया है उसमें आखिर में फौत होने वाले हज़रत जैद बिन साबित हैं जिनका वफात का सन पन्तालीस हिजरी है तो इन हम इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए अगले लेक्चर में सातवां मरहला और आठवां मरहला उसके हवाले से गुफ्तु गुफ करेंगे अल्लाह करीम हमारी सबकी मदद फरमाए अल्लाह हाफिज़ ना से